बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए नाज़रीन, अपने ये जो हमने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड की हुई है, ये उसका सेकंड पार्ट है, जिसमें हमने बोला था कि आपको एक पुरानी वॉशिंग मशीन को हम कन्वर्ट करेंगे एक कूलर में, रूम कूलर में। तो रूम कूलर ऑलरेडी तैयार हो गया हुआ है, हम आपको ये चेक करवाते हैं कि ये कैसा वर्क कर रहा है। ये एक इंतहाई सादा सा फ़ैन है, जो वॉल फैन था, इसको हमने यूज़ किया। तो आपको मैं बताता हूँ इसको अंदर जो है कैसे हमने सेटिंग की है। जो कि एक्वेरियम में यूज़ होते हैं, नॉर्मली आजकल वही यूज़ किए जाते हैं इसमें, जितने भी कूलर आ रहे हैं। ये इसके टॉप में है, एक मीटर लगा हुआ है और साथ में जो वॉल है उसका पानी का रिफिल करने के लिए। ये इसकी बैक साइड है, मैं आपको करवाता हूँ, लाइट ऑन कर दूँ। जितना भी मटेरियल हमने किया यूज़, ये वॉशिंग मशीन से ही किया है। और ये इतनी ठंड करता है कि रात को आपको एक हल्का सा कंबल लेके सोना पड़ता है, इस मौसम में भी, गर्मियों पे। मैं इसको थोड़ा सा फंक्शन आपको बता देता हूँ। ये मोटर का है, ये मैंने नंबरिंग नहीं की। इधर मोटर ऑफ कर देती हूँ, पानी वाली मोटर जो है। राइट साइड में भी ऑन है और लेफ्ट में भी ऑन है। ये फैन है, ये नंबर 1 स्पीड है, नंबर 2 और ये नंबर 3। इधर ये ऑफ हो जाता है। अब मैं आपको इसके अंदर दिखाता हूँ कि कैसे ये काम कर रहा है। मैकेनिज्म शो कर सकते हैं। तो मैंने बैकअप के लिए मोटर यूज़ की है, इन केस एक मोटर अगर आपकी नहीं चलती किसी वजह से, तो आप दूसरी मोटर को यूज़ कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह मैं डिस्कस सेंटर करूँगा और कंप्लीट वीडियो तैयार करूँगा।
आपके लिए। हाई चीज़ है, मतलब एक्सपेंसिव है मेरे इसमें 6000 के करीब चीज़ें नहीं मिली है इसमें, ज़्यादा महंगी तो नहीं तो इजीली आप इसको, अगर आपके पास इस तरह की वॉशिंग मशीन है तो आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि डिस्क्रिप्शन में मैं इसकी सभी कैलकुलेशन दे सकूँ। और ये दिन रात चलता है इधर। ये जो मेरी रिहाइश है ये सेकंड फ्लोर पे है। इतनी गर्मी होती है कि आप सोच नहीं सकते, लेकिन ये वर्क करता है। मैं अपने चाहने वालों को ज़रूर कहूँगा कि ये मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल के आइकन को भी ज़रूर क्लिक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।